क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे तेज जीव क्या है? क्या है वो जिसे ना ही कार और ना ही बुलेट ट्रेन हरा सकती है? यह है एक छोटी सी चिड़िया, पेरेग्रीन फाल्कन। जब ये शिकार करती है तो हवा को चीरते हुए 380 किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से डाइव लगाती है। ये फाइटर जेट जैसी स्पीड सिर्फ इसलिए पॉसिबल है क्योंकि इसका बॉडी शेप और मसल्स स्पेशली एरोडायनेमिक्स के लिए बने हुए हैं। ये एक बुलेट ट्रेन से भी तेज उड़ते हुए पलक झपकते ही अपना शिकार पकड़ लेती है। ऐसे ही अमेजिंग वाइल्ड लाइफ फैक्ट्स के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करो, वरना नेक्स्ट टाइम ये फाल्कन तुम्हारे ऊपर डाइव मार लेगा।